हेलो मिस कंचन मैम, आपके किसी खास दोस्त का फ़ोन आ रहा है, कृपया फ़ोन उठा लीजिए। कंचन मैम, आपके चाहने वाले आपको याद कर रहे हैं मैम, फ़ोन उठाइए ना, 1 मिनट समय निकाल कर। कंचन जी, आपका फ़ोन बज रहा है, शायद किसी को अर्जेंट बात करनी है आपसे। कंचन जी, कृपया फ़ोन उठाइए। मिस कंचन, प्लीज़ पिक अप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत ही देर से बज रहा है कंचन जी, कृपया 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए ना प्लीज़।